नमस्कार दोस्तों, मैं BS रंधावा जैक्स जनरेशन पिग फार्म में आपका स्वागत करता हूं। कैसे हो दोस्तों? आप सब बढ़िया ठीक ठाक हो? कैसे चल रहे हैं आप सबके फार्म? भगवान के आगे मेरी यही दुआ है भी आपके फार्म दिन पर दिन बढ़ते जाएं और आप इस पिगरी के काम में इतना ज़्यादा प्रॉफिट कमाओ ताकि आप अपनी लाइफ को, अपने सपनों को पूरा कर पाओ। जो वीडियो हमने थोड़े दिन पहले डाली थी जिसमें हमने फार्मरों का साथ देने वाली बात की थी, उसके ऊपर काफ़ी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं। NRI दोस्त काफ़ी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और वो हमारा साथ देना चाह रहे हैं। वो बोले बलजीत जी हम भी किसान हैं, वो कोई फगवाड़े से, चंडीगढ़ से, हरियाणा से काफ़ी ऐसे दोस्त मित्र हैं, दिल्ली से भी हैं जो पिगरी का काम नहीं कर रहे लेकिन वो हमारा साथ देना चाहते हैं। वो कहते हैं अकाउंट नंबर देना, हम उसमें पैसे डालेंगे और हम फार्मरों के फार्म के ऊपर ताला नहीं लगने देंगे, हम आपके साथ हैं। और इसीलिए मैंने आज ये वीडियो बनानी उचित समझी, क्योंकि ये जो मैं वीडियो डाल रहा हूँ इस वीडियो के नीचे मैं एक ग्रुप ज्वाइन का लिंक भेजूँगा। मेरी रिक्वेस्ट है इस ग्रुप को वही बंदा ज्वाइन करे जो फार्मरों की सहायता करना चाहता है, जो हर मंथ 500, 400, 500 रुपया दसवंध के अपनी कमाई का 10वां हिस्सा निकाल कर फार्मरों की सहायता करेगा। ये ग्रुप सिर्फ उनके लिए है और मैं ये ग्रुप बना रहा हूँ और इसके नीचे मैं लिंक छोड़ रहा हूँ इस वीडियो के नीचे यूट्यूब इस चैनल में। वो बंदा इसको ज्वाइन करे, इस लिंक को क्लिक करे और हमारे इस ग्रुप में ऐड हो जाए। और इसमें सिर्फ वही बंदे रहेंगे जो फार्मरों की सहायता करने चाहते हैं। सोच तो हमने बहुत रखी है, आने वाले समूह में जो बुज़ुर्ग हैं, गरीब हैं, हम उनका साथ भी देंगे। हमें कोई इतनी ज़रूरत नहीं है अपनी प्रशंसा करवाने की भी, हम काफ़ी हीरो नहीं बनना चाहते। हम बाबा नानक जी के असूलों के ऊपर चलना चाह रहे हैं, क्योंकि बाबा नानक जी ने यही सिद्धांत बताया था हमें। चारों दिशाओं में जिस जात के दुनिया रहती है वो सब एक है, खून ब्लड सब कुछ एक है। जो हमारे बनाए हुए जात पात रिश्ते सब हमारे हैं। और उन्हीं बातों को भगवान के बाबा जी ने 20 रुपए का लंगर लगाया था और आज सिख धर्म में, और हमें ये फ़ख्र के साथ हम कह सकते हैं भी हमारे धर्म में, हमारे गुरुद्वारों में लंगर चल रहे हैं और जो कोई भी धर्म का आदमी आकर बैठ सकता है। हम उसी बाबा जी की लाइन के ऊपर चलते हुए, जो हमें उन्हें मार्गदर्शन बताया था, उसी रास्ते के ऊपर चलते हुए हमने ये फार्मरों की सहायता करनी उचित समझी है। हम पिग फार्मरों को जैसे आपको बताया था 1 सितंबर से फीड देनी शुरू करेंगे, जितनी उनकी ज़रूरत होगी। और ये वीडियो बनाने का मेरा सबसे मेन काम ये है, जो मेरी बहनें जितनी भी हरियाणा हो, यूपी हो, उत्तराखंड हो, पंजाब हो, जो ट्रेनिंग लेनी चाहती हैं उनके लिए मेरे पिग फार्म के ऊपर कोई भी फीस नहीं है। वो उनको हम ट्रेनिंग फ्री कराएंगे। 5 अगस्त को एक आपको वीडियो मिलेगी जिसमें मेरी मिसेज की वीडियो भी साथ होगी। वो उन लड़कियों के साथ आएगी जो लड़कियां हमारे पास ट्रेनिंग करने आ रही हैं, और जो खुद बताएगी भी वो लड़कियां हमारे घर में पूरी तरह सेफ़ हैं, अपना घर समझ के आएँ, मुझे अपना भाई समझ के आएँ और हम उनको ट्रेनिंग देंगे। उनसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा। जैसे बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, ठीक है जी, उसको हम आगे रखते हुए बात को हम चाहते हैं बेटियां किसी से कम नहीं। अगर किसी का हस्बैंड या घर में किसी का ब्रदर, कोई भी किसी की मॉम डैड लगा लो, बुज़ुर्ग हैं लेकिन घर में अकेली बेटी है, अगर वो चाहती है अभी मैं पिगरी का काम करना चाहती हूँ, लेकिन हमारे जैसे अभी ट्रेनिंग चल रही है, एक कल से शुरू हो रही है, लड़कियाँ आ रही हैं कल से। जब मैं किसी को बताता हूँ भी लड़कियों का बैच है, वो बोल रहे हैं यार लड़कियाँ कैसे काम करेंगी। भाई साहब ये सोच को मैं बदल के दिखाऊँगा। लड़कियाँ काम करेंगी क्योंकि इनको सिर्फ एक रास्ता दिखना चाहिए। वही लड़की थी जिसने माउंट एवरेस्ट फतेह किया, वही लड़की थी झांसी की रानी जिसने जंग का मैदान फतेह किया था। यही लड़कियां हैं
जो पिग फार्म में नॉलेज लेकर, लेबर तो हर कोई रखता है भाई साहब, वो लेबर रखेंगी, वो अपनी लेबर को बताएंगी ये कर दो वो कर दो, इसको अब ये बीमारी हो चुकी है ऐसे करो, उनको प्रॉपर नॉलेज हो जाएगी। लड़कियों को कम मत समझो, लड़कियां आज मर्द के बराबर चल सकती हैं। वो ही लड़कियां हैं जो गीता पुगाड़ पहलवान लड़कियां, एक घर में लड़कियां ही लड़कियां हैं वो, और उन्हें आज जो लड़कों से नहीं हो पाया वो लड़कियों ने कर दिया। मेरी भी एक बेटी है, अभी छोटी है, वो 8 मंथ की है, और मेरा बेटा है 14 मंथ का प्रभजोत। मैं अपने बेटे को भी पहलवानी करा रहा हूँ और अपनी बेटी को भी मैं रेसलर बनवाऊँगा। क्यों? क्योंकि लड़कियाँ किसी से पीछे नहीं। जो हमारी सिस्टरें, हमारी बहनें हमारे पास ट्रेनिंग लेना चाहती हैं, उनके हस्बैंड बेशक कहीं भी काम करते हैं, किसी भी फील्ड में काम कर रहे हैं, उनको अपनी नौकरी छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। मॉर्निंग इवनिंग उनका हस्बैंड उनके साथ हाथ बटा सकता है। और पिगरी का काम इतना बेस्ट है, अब 1 अगस्त से लेके 5 अगस्त में हम साबित कर देंगे भी लड़कियां इसको कर पाएंगी जी या नहीं कर पाएंगी। आपके सामने वो ही लड़कियां इंजेक्शन लगाएंगी, वो ही लड़कियां उनकी सर्जरी खस्सी भी उनको लड़कियां ही करेंगी, क्योंकि लड़कियों को मैं किसी से कम नहीं मानता। हाँ, उनमें जज्बा होना चाहिए। उसके बाद उनसे कोई फीस नहीं ली जा रही, टिफ़िन बाहर से आ रहा है, सिर्फ उन्होंने टिफ़िन का चार्ज देना है, ओनली खाने का, और कोई चार्ज नहीं है। रहना, ट्रेनिंग प्रॉपर फ्री है। और लड़कियों का व्हाट्सअप ग्रुप एक्स्ट्रा बखरा ग्रुप होगा, जिनमें सिर्फ लड़कियां ही होंगी। अगर उनको कल को कोई दिक्कत परेशानी आती है तो वो मुझको पूछ सकती हैं भी बलजीत वीर जी, बलजीत भैया जी, इनको हम क्या करें, मैं उनको बताऊंगा। लेकिन वो ग्रुप सिर्फ लड़कियों का होगा, क्योंकि हम अपने घर की और बगाने किसी और की लड़की को अपनी बहन ही मानते हैं। हम उनका साथ देंगे और ये साबित कर देंगे भी लड़कियां किसी से कम नहीं। और जो भाई इस किसानों का, पिग फार्मों का साथ देना चाहते हैं, वो भाई इस ग्रुप जो मैं व्हाट्सएप का ग्रुप डालूंगा उसको ज्वाइन करें। इसमें सिर्फ दसबंद के रूप में ही बातचीत होगी, ना कि कोई माल बेचने की, पिग फार्म कैसे करना उसकी कोई भी बात नहीं होगी। इसमें सिर्फ एक्टिविटी होगी, किसका पैसा कितना आया, हमने किस किस को दिया, क्या किया क्या ना किया, सिर्फ इसमें यही एक्टिविटी होगी और इसमें कोई भी एक्टिविटी नहीं होगी। और जो भी किस बंदे को हम जिस फार्मर को हम वीडियो बनाएंगे उसकी फीड देते वक्त, और उसकी वीडियो इस ग्रुप में डालेंगे, यूट्यूबर के ऊपर भी डालेंगे, ताकि कल को ये कोई बात हमें कमेंट ना कर पाए भी बलजीत रंधावा किसी के पैसे खा रहा है। क्योंकि बलजीत रंधावा सिर्फ बाबा नानक जी से मांगता है और उसने मुझको बहुत दिया है। मैं हमेशा ही बाबा नानक जी को आगे रखता हूँ। मेरी टांग खींचने वाले बहुत हैं, लेकिन मैं उनकी परवाह नहीं करता। और जो बंदे किसी की टांग खींचते हैं वो टांग खींचने के लायक ही रहते हैं और आगे नहीं बढ़ पाएंगे। मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, अगर आप किसी के ऊपर का ना नोक चोक उसकी टांग खींचोगे, अच्छे काम करने के उसको रुकावटें डालोगे, तो आप मेरी बात को दिमाग में बैठा लो भाई साहब। ये हमारे संत महात्मा ऋषि मुनियों ने भी बताया है भी जो आपका सबसे बड़ा चुगलखोर दोस्त है ना, वो आपके रास्ते साफ करता चले जाएगा। आप आगे बढ़ते चले जाओगे, वो बंदा पीछे रह जाएगा। क्यों? क्योंकि उसने आपके जितना भी आपके सर के ऊपर पाप थे सारे उतार दिए। निंदक चुगलखोर आदमी आपका सबसे बड़ा मित्र है। कमेंट मुझे बहुत आ रहे हैं, लेकिन मैं परवाह नहीं करता इनकी, ठीक है जी, क्योंकि मैं उनके बारे में सोचता हूँ जो मुझे फॉलो कर रहे हैं, जो मेरे ऊपर कमेंट मार रहे हैं कि ना ये है वो है। बहुत है मेरी वीडियो में, तकरीबन हर में 9-10 कमेंट मुझे लाइक नहीं करते वो, लेकिन मैं उनको अपना दोस्त मानता हूँ। मैं उनको हाथ जोड़ के बोलता हूँ धन्यवाद दोस्तों, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही आप मुझे मेरे ऊपर आप कमेंट करोगे तो मैं आपका सबसे बड़ा मित्र होऊंगा, और आपके यही कमेंट मुझे तरक्की की तरफ ले जाएंगे। तरक्की की तरफ मैं जा भी रहा हूँ। ये बाबा नानक जी की बहुत कृपा है मेरे ऊपर। और जो बंदा किसी का साथ देता है, किसी के साथ चलता है, वो बंदा बहुत आगे जाता है। हाँ, अभी इस वीडियो में मिक्स कर रहा हूँ मैं थोड़ा सा। कई बंदे मेरे से पूछ रहे हैं भाई साहब लोन के लेकर काम क्यों ना करना चाहिए। भाई साहब आप लोन ले सकते हो, मैं नहीं बोलता लोन ना लो, लोन लो आप। अगर आपके पास इनकम का कोई और सोर्स है तो आप लोन ले सकते हो,
क्योंकि आपने वो लोन लिया, मान लो आपने 8 लाख का लोन लिया, आपके बैंक में वो पैसे पड़े हैं, वो पैसे सेव पड़े हैं, आपने वो पिगरी के ऊपर ही खर्चने हैं, क्योंकि आपके पास इनकम का कोई और सोर्स है। आप अपने घर गृहस्थी कबीलदारी जो आपकी लाइफ का खर्चा वो आप कर सकते हो, और जो इनकम का सोर्स है। लेकिन लोन क्यों नहीं लेना चाहिए? जिस बंदे के पास पैसा नहीं है और वो लोन लेकर पिगरी का काम करना चाहता है, जिस दिन उसमें घर में कोई ज़रूरत पड़ गई, बच्चों की फ़ीस, घर में राशन पानी, इलेक्ट्रिसिटी बिल, अपने कपड़े, वाइफ का खर्चा, वो पता क्या करेगा? यार तंगी क्यों काटनी है, वो लोन वाले पैसों से पैसे निकाल लो। और थोड़े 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 करते करते वो लोन वाले पैसे ख़त्म हो जाएंगे। वो बच्चों को, पिगलेट को पिगरी फार्म में फीड डलनी बंद हो जाएगी, आप कर्जई हो जाओगे और फार्म बंद हो जाएगा। अगर ये गलत है तो आप कमेंट में बताना भी ये मेरी बात गलत है, ये सही है। हाँ, अगर आपका काम हाई फाई चल रहा है, आपके पास अच्छा प्रॉफिट आ रहा है, आप बढ़ाना चाहते हो तो ले लो लोन। हम नहीं बिल्कुल बोलेंगे भाई साहब लोन मत लो आप, लेकिन लोन लेकर काम मत करना भाई साहब। ये मैं बार बार बोल रहा हूँ, हर मंथ लोन की EMI ज़रूर आएगी, किस्त आएगी, ठीक है जी। फीड डलनी है, इलेक्ट्रिसिटी खर्चा, लेबर का खर्चा, सब कुछ होगा, और एक्स्ट्रा ऊपर से आएगी आपके ऊपर लोन की किस्त। जो बंदे बोल रहे हैं कि ना कि भाई साहब इसमें सब्सिडी भी है, भाई साहब सब्सिडी जब मिलेगी जब पूरा लोन आप उतार दोगे, सरकार को पैसा मोड़ दोगे, जब आपको जाकर वो सब्सिडी मिलेगी। और एक पॉइंट और, सरकार ने तो कुछ नहीं किया और ना ही सरकार से मैं कोई उम्मीद रखता हूँ, ठीक है जी। मैंने अपने पैरों के ऊपर खुद मैं खड़ा हुआ हूँ, भगवान बाबा नानक जी के आशीर्वाद है मेरे ऊपर, और मैं अपना अच्छा खासा बिजनेस चला रहा हूँ। लेकिन वही बात होगी भी, मेरे अकेले के पेट नहीं लगा, सब फार्मरों के पेट लगा। सबके अपने ड्रीम्स हैं, अपने सपने हैं, उनकी लाइफ है। मैं चाहता हूँ सभी पूरी खुशी के साथ पूरी ज़िंदगी अपनी लाइफ को सेट कर रखें और अच्छा प्रॉफिट कमाएं। मेरे दोस्तों ने मुझे कल काफ़ी बधाई दी है क्योंकि मैंने गाड़ी ली है। उन्होंने कहा कि बलजीत जी आपको मुबारक है, लेकिन ये मेरा 2 साल का कड़ी मेहनत की कमाई है। मेरी पिगरी में मैंने 2 साल कड़ी मेहनत की है। मैंने लेबर नहीं आज भी रखी, 200 फीमेल है मेरे पास, आज भी लेबर नहीं रख रहा, मैं खुद काम कर रहा हूँ मैं। और ये काम मॉर्निंग इवनिंग का है, दिन में आपने सिर्फ देख रेख करनी है पिगरी में। मैं अपनी बहनों को बताना चाहता हूँ जो मेरी वीडियो देख रही है, भी सिस्टर इस काम में कोई दिक्कत नहीं, मॉर्निंग फीड डाल देनी है, इवनिंग को फीड डाल देनी है, दिन भर आप फ्री हो, लेकिन आपने थोड़ी बहुत ही उनकी केयर करनी है बस। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत पड़ रही है तो मुझको आप मैसेज कर सकते हो, मुझको पूछ सकते हो। जी भाई का आपसे मैं वादा कर रहा हूँ, उत्तर प्रदेश की लड़की है, मानसा की एक सिस्टर है, बठिंडे की एक सिस्टर है हमारी, वो मुझे कॉल कर रही है, मैसेज कर रही है भी वीर जी ये हो गया, भी क्या करूं। और तकरीबन 3-3 मंथ से 4-4 मंथ से मैं उनकी सहायता कर रहा हूं बिना किसी स्वार्थ से। मैं चाहता हूं हमारी बहनें आगे आएँ और कुछ करें, वो किसी के ऊपर डिपेंड ना रहें। आपको मालूम है, मेरी बात का गुस्सा मत करना, किसी का हस्बैंड ड्रिंक करता है, शराबी है, अपनी वाइफ को पूरा पैसा नहीं दे रहा, घर में वो टेंशन में रहती है और वो कुछ करना चाहती है। जहाँ कई बार ऐसा होता है किसी का हस्बैंड में चोट लगने के कारण वो बेचारा अपाहिज हो गया है, काम नहीं कर पाएगा। लेकिन मैं उन बहनों को कहना चाहता हूँ, बहनें आपके साथ आपका भाई बलजीत रंधावा बैठा है। अगर आपको कोई दिक्कत है पिगरी चलाने में तो मैं आपका साथ दूंगा, मैं आपका साथ दूंगा। फीड डालने में भी आपको कोई दिक्कत आएगी तो हमारा जैक्स जनरेशन स्टूडेंट ग्रुप आपका साथ देगा, और उसके बाद जितने भी NRI भाई हैं मेरे, वो भी आपका साथ देंगे। हमारे साथ दिन पर दिन जुड़ रहे हैं, क्योंकि सच्चों के साथ हमेशा बाबा नानक होता है, और बाबा नानक लोगों में बसकर एक ग्रुप बना देता है। और मैं चला था, बहुत छोटी सी फार्मर के साथ चला था मैं छोटा फार्म था मेरा, और यही सच्चाई के साथ, यही अंदर की जो मेरी मैल नहीं थी मेरे अंदर में, और भगवान ने इतना बड़ा भरा मेरा फार्म कर दिया। और 2 नए फार्म मेरे यही मेरे पास में 10-10, 20-20 किलोमीटर के ऊपर बन रहे हैं। क्यों? क्योंकि सोच नीयत बिल्कुल साफ़ थी, आज भी साफ़ है। हाँ, मैं आपको एक बताना चाहता हूँ कि छोटी सी एग्जांपल, आपके भाई बलजीत सिंह रंधावा की जो बात है, आवाज़ है,
ज़बान है बड़ी कड़वी है। क्यों? क्योंकि मुझे मीठा ज़्यादा नहीं घोलना आता। क्योंकि किसी बुज़ुर्ग ने मुझे बोला था, नमक में कभी भी कीड़ा नहीं पड़ता। मेरी ज़बान के ऊपर नमक है और इसमें कभी भी कीड़ा नहीं पड़ेगा। मैं जो बात बोलता हूँ मैं सीधी बोलता हूँ। भाई साहब ये काम मत करना, कई बार मुझे गुस्सा आ जाता है, लेकिन वो कभी भी आपको एक बार कड़वी लगेगी लेकिन आपका रास्ता सही कर देगी। लेकिन जो लोग आपसे मीठा बोलकर आपको मीठी चपटी बातें बोल कर आपको मिसगाइड कर रहे हैं ना, वो बात रखना है मेरी। मीठा आप खाओगे तो ज़्यादा, लेकिन उसमें कीड़ा बहुत जल्दी पड़ेगा। नमक आप खाओगे कम, क्योंकि आपको वो बकबका लग रहा है। मेरी बात को फॉलो कम करोगे। वीर रंधावा जी बहुत कड़वी बातें बोलते हैं, लेकिन वो बात आपको कभी ज़िंदगी में डूबने नहीं देगी। क्योंकि मैंने पहलवानी की है और बहुत ही जल्द रेसलिंग नॉलेज वाला चैनल लेकर आ रहा हूँ मैं सामने। जो लड़के सप्लीमेंट लेकर पहलवानी कर रहे हैं और जो लड़के पहलवानी में चाहते हैं भी हमें अच्छा गुरु मिले, मैं बिना किसी लालच के एक दिन टेक्निक, एक दिन डाइट, एक दिन टेक्निक, एक दिन डाइट प्रॉपर बताऊंगा। और यही जैक्स जनरेशन में मैं डालता रहूँगा, क्योंकि मुझे सब्सक्राइबर बढ़ाने की आदत नहीं है। लेकिन मैं चाहता हूँ भी जो भी किसी फील्ड में बंदा हो वो आगे बढ़ता जाए, वो पीछे ना रहे, क्योंकि सबके सपने होते हैं। ज़िंदगी जीने का हक सबको है, लड़कियों को भी है और लड़कों को भी है। क्योंकि आपको मालूम है भाई साहब, जैसे आजकल वीडियो चल रही है, पंजाब के छोटे बच्चे उठा लिए किडनी गुर्दों के लिए, और मीडिया ऐसा है, मीडिया थोड़ा सा बात को और अप कर देता है, ये हो गया वो हो गया। लेकिन आप अपने बच्चों का ख्याल रखो। ये मेरा मैसेज है इस वीडियो के आखिर में। अपने बच्चों का ख्याल रखो, वो कहाँ जा रहे हैं, किससे मिल रहे हैं, कहाँ बैठ रहे हैं, उनका प्रॉपर ख्याल रखो। इसी वजह से आप जब उनको पास नहीं देखते, उनका ख्याल नहीं रखते, धीरे धीरे स्कूल लेवल, कॉलेज लेवल, आखिर को वो चिट्टे के, जिसे हम ड्रग्स बोलते हैं, उसके आदी बन जाते हैं। इसी वीडियो में मैं ये देखो, आप वीडियो देख रहे हो ऊपर में, ये देखो इस लड़के का क्या हाल है। इसने अभी इंजेक्शन लगाया है चिट्टे का, इसका हाल देखो अब क्या हो रहा है। हमारे देश की, क्योंकि हमारा इंडिया जनरेशन में बहुत आगे है, हमारे जो नौजवान हैं बहुत ज़्यादा हैं, स्ट्रॉन्ग भी हैं। लेकिन ये सबसे बड़ी राजनीति है भाई साहब, ये सबसे बड़ी चाल है। पंजाब इंडिया की जवानी को इस ड्रग के चक्करों में डालकर जवानी ख़त्म, और उसके बाद जो आने वाली हमारी जनरेशन है, छोटे बच्चों को उठा कर मार दिया जा रहा है, ताकि जो इंडिया हमारा कमज़ोर हो जाए। क्योंकि इंडिया हमारा बहुत ही विल पावर रख रहा है, बहुत ही ज़्यादा पावर है हमारे इंडिया में, क्योंकि हमारे यहाँ पर जवानों की गिनती बहुत ज़्यादा है, जनरेशन बहुत ज़्यादा है, और उनको पता है भी इनकी अगर इंडिया को कमज़ोर करना है तो इनकी जवानी छीन लो, आने वाली इनकी जनरेशन छीन लो। लेकिन हम ये राजनीति और ये जो करप्शन है और ये जो लोगों की साजिश है साथ वाले मुल्कों की, हम ये कामयाब नहीं होने देंगे। आप अपने बच्चों का ख्याल रखो, अपने बच्चों को देखो भी स्कूल से कब आ रहे हैं, ट्यूशन गए, बाहर घर से मत उन्होंने निकलने दो, ठीक है। अगर जाना है तो साथ जाओ उनके। अपनी लड़कियों को, अपने बेटे को, अपने बच्चों का ख्याल रखो आप। और आपका बच्चा अगर किसी बुरे बंदे की संगत में बैठा है तो उसको रोको, क्योंकि हमारा फ़र्ज़ यहीं ख़त्म नहीं हो जाता। अभी हमने उनको जन्म दे दिया, वो स्कूल जा रहा है, स्कूल से आ रहा है, स्कूल जा रहा है, स्कूल से आ रहा है, हमारा ये फ़र्ज़ नहीं है। हमारा फ़र्ज़ ये भी है, हम अपने बच्चे की डाइट से लेकर कहाँ बैठ रहा है, किस बंदे के साथ बैठ रहा है, ट्यूशन जा भी रहा है कि कहीं मोटरसाइकिल के ऊपर घूम रहा है इधर उधर। वो आप मेरी बात को सोच रहे होगे भी पिगरी इसे किधर ये बात लगी, क्योंकि ये मेरा मैसेज देना बहुत ज़रूरी था। बच्चों को बिगाड़ने का सबसे बड़ा कारण माता पिता, आप बिगाड़ रहे हो अपने बच्चों को। आपका बच्चा जिद कर रहा है मैं तो स्कूल बोल्ट के ऊपर जाऊंगा, बाइक लेकर दो मुझको, लेकिन आप देते हो लेकर। वो आपसे मोबाइल मांग रहा है, आप उसको दे रहे हो, क्यों? ये अपने बच्चे के शौक़ नहीं पूरे कर रहे आप, ये अपने बच्चे को जहर दे रहे हो अपने हाथों से। आज वो बोल्ट मांग रहा है, कल को वो गाड़ी मांगेगा, वो तंग कर देगा, भी आपको पैसे देने पड़ेंगे, जहाँ वो बोलेगा मैं सुसाइड कर लूँगा। और बच्चों में आजकल यही चल रहा है, और बच्चे बोलते हैं मुझे ये चीज़ दो वरना मैं चला मरने। और आपकी यही बात उन बच्चों को बिगाड़ रही है। अपने बच्चों का ख्याल रखो,
जो भी आपको बंदा आपके एरिए में ऐसा फिर रहा है, कोई लोफर टाइप कोई फिर रहा है, आपको शक है उसके ऊपर, उसको वहीं दबोच लो। पुलिस आने से पहले आप खुद उसको सजा दो, उसको ऐसा बंदा बना दो जो वो आपके बच्चों की तरफ उंगली ना करे। और मैं अब उन तस्करों से, उन दलालों को एक चेतावनी देना चाहता हूँ। उनको मैं ये बताना चाहता हूँ भी सिकंदर राजे जैसे, पोरस राजे जैसे और कौरव राजे जैसे, जिसने 40 गंज माया के जोड़ दिए थे, वो जहाँ से खाली हाथ गए हैं। आप किसके लिए ये काम कर रहे हो? पैसे के लिए? खानी तो 2 टाइम की रोटी है भाई। जब आप मरोगे ना, साथ कुछ नहीं जाएगा, जो कफन है वो भी वहीं फूक जाएगा। लेकिन लोगों को, बच्चों को उठा उठा के आप जो बिजनेस आप कर रहे हो, किडनी गुर्दे का जो आप बिजनेस कर रहे हो, आपके भी ऐसे ही बच्चे हैं। और याद रखना, एक दिन आपके भी ऐसे गुर्दे किडनी निकलेंगे। आपको भी एक दिन ऐसा ही, जो आप जो कंडे जो बीज बीज रहे होगे ना, इसका आपको रिजल्ट देना पड़ेगा। अगर पेट की 2 वक्त की रोटी के लिए आप इतना गिर चुके हो, आपकी सोच इतनी ज़्यादा बेकार हो चुकी है, जिस माँ ने आपको जन्म दिया उसकी माँ की कोख को आपने दाग लगा दिया, तो आपको दुनिया में आने का कोई फ़ायदा नहीं। इतनी ज़्यादा आपकी गंदी सोच ही, बच्चों को उठाकर उनके गुर्दे किडनियाँ निकालकर उनके अंग बेचकर आप अपना पेट, अपना पैसा इतना ज़रूरी हो गया, पैसा इतना ज़्यादा ज़रूरी हो गया भी आप लोगों के बच्चों के, उनको मार कर माँ की ममता, उसी गोद से बच्चे छीन रहे हो आप। और सबसे आखिर में मैं ये सरकार को मैसेज देना चाह रहा हूँ, अगर किसी के पास 2 या 3 दारू की बोतल होगा ना, तो बंदा वो कहीं नाके से गुजर नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि वो सरकार या नाका या पुलिस उसको जाने नहीं देगी, क्योंकि सख्ताई इतनी है। मैं ये सरकार से पूछना चाहता हूँ भी किस प्रकार गाड़ियों भर भर के और लोग पैसा छीन कर, जहाँ बच्चों को उठाकर किस प्रकार यहाँ से ले जाते हैं। बॉर्डर से जब इतनी पुलिस वहाँ पर तैनात है, वहाँ से वो स्मगल 2 नंबर का जो चिट्टे का व्यापार, जो फीम, जो पोस्त वगैरह चूरा, कैसे वहाँ से इधर आ जाता है, ये मुझे बताओ। ये 2 बंदे काम कर सकते हैं, भ्रष्ट मंत्री, करप्ट अफसर। जब ये दोनों मिल जाएंगे ना, तो देश का बेड़ा गर्क हो जाएगा। और देश का बेड़ा गर्क करने में राजनीति का सबसे बड़ा रोल है। जिस सरकार को अगर लेके आते हैं ना, तो वो हम हैं। सरकार चलती है किसानों के, लोगों के, जनता लोगों के द्वारा चुनी हुई सरकार, और ये आप करवा रहे हो खुद। बच्चों के साथ ये हो रहा है, शरेआम गल काट दिए जा रहे हैं, मार कटाई हो रही है, लड़कियां उठाई जाती हैं, रेप केस हो रहे हैं, कितना कुछ हो रहा है। जहाँ पर इस इंडिया में क्या क्या हो रहा है, ये सब कुछ हो रहा है सरकारी वजह से। अगर कोई अच्छा अफसर, अगर अच्छा कोई मंत्री आ जाएगा ना, तो पूरा देश ऐसा बन जाएगा, करप्शन, बुराइयां सब ख़त्म हो जाएंगी इस देश में। लेकिन पता नहीं भगवान बाबा नानक जानता भी ये कब होगा। लेकिन मैं आखिर में यही मैसेज देना चाहूँगा दोबारा से, मेरी बहनों को भी आओ ट्रेनिंग करो। और मैं आपको ये दावा कर सकता हूँ, अपने भाई के ऊपर बिलीव करो भी आप पिगरी का काम कर सकते हो और घर बैठे 40-45% प्रॉफिट कमा सकते हो। और हम आपका साथ देंगे। बहुत NRI भाई ऐसे हैं जो हमारे साथ जुड़ रहे हैं। इसी वीडियो के नीचे मैं अपना ज्वाइनिंग का ग्रुप है, जो बंदा पैसे देना चाहता है, जो किसानों की, फार्मरों की सहायता करना चाहता है, वो ही इस ग्रुप को ज्वाइन करे। और जो ज्वाइन करेगा उसी वक्त उसका मैसेज आना चाहिए भी मैं ये यहाँ से, हरियाणा से या पंजाब से, मैं भी आपके साथ चलने के लिए इस ग्रुप में आया हूँ। लेकिन वरना अगर वो नहीं बताएगा तो हम उसको रिमूव कर देंगे। क्योंकि आज मैं अकेला हूँ, मेरे साथ 10 लोग हैं, 20 लोग हैं, 50 लोग हैं। धीरे धीरे 500, 5000, 10,000 होंगे। किसानों की मदद के लिए कोई नहीं आगे आया। लेकिन ये जो पैसा है ना, कि सरकार चल रही है, ये पैसा किसका है? ये किसानों का है, मजदूरों का है, सभी दोस्तों का है जो इस दुनिया में ज़िंदगी व्यतीत कर रहे हैं। इसी पैसे से हम पिगरी के काम को, और आने वाले समय में गरीबों के घर में, जिसके घर में चूल्हा नहीं जल रहा, जिसके घर में
माँ बाप रात को भूखे सो रहे हैं और बच्चों ने उनके लात मार दी, वो माँ बाप को हम भी किसी के साथ चलेंगे, जैसे गोल्डी पंजाब पुलिस का, और मेरे भाई चल रहे हैं, लुधियाने का दोस्त है, मैं उसका नाम नहीं जानता, काफ़ी ऐसी एनजीओ चल रही हैं, हम भी उनके साथ चलेंगे। और जिसके घर में हमारे से 10 बंद के रूम में, उसके घर में शाम की 2 वक्त की रोटी बन जाए, इससे बड़ा और कुछ नहीं। और मैंने पहले भी ये बोला था, मैं आज भी बोल रहा हूँ, हर मंथ 5,000 रुपया मैं दूँगा, हर मंथ 5,000 रुपया मैं दूँगा। जितना काबिल भगवान बाबा नानक जी ने मुझे बनाया है वो मैं साथ दूँगा सबका। 5,000 उस भीड़ में हम भी डालेंगे, कोई 500 डाले, कोई 1,000 डाले, कोई मतलब नहीं, जितना पैसा इकट्ठा होगा वो हम देखेंगे भी किस फार्म को देना है, और वो फार्मर की हम वीडियो भी बनाएंगे भी आज जहाँ पहुँचे हैं, बातें नहीं करेंगे, कुछ करके दिखाएंगे आपको। लेकिन ये मेरा मैसेज 3-4 पॉइंट हमने इसमें जोड़ दिए, बच्चों के लिए भी, बहनों के लिए भी, ट्रेनिंग के लिए भी। और जो मेरे भाई पिग फार्म करना चाहते हैं, मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि पिग फार्म का अगर काम करना है तो ट्रेनिंग के बिना मत करना। रहने के लिए रूम भी बना दिए गए, हमने फ्री रूम दे रहे हैं, कोई चार्ज नहीं रूम का। ट्रेनिंग आपको प्रैक्टिकल भी देंगे, थ्योरी भी देंगे। उसके बाद ट्रेनिंग देने के बाद ये नहीं है भी आपसे हमारा रास्ता निश्ता है जो ख़त्म हो गया। हमने स्टूडेंटों का एक ग्रुप बनाया हुआ है, एडमिशन करवाते वक्त ही आप उस ग्रुप में आ जाओगे। अगर आपको फार्म चलाते हुए कोई भी दिक्कत आती है, आधी रात को मुझे फ़ोन करो, तब भी उठाऊंगा। ये किसी ट्रेनिंग सेंटर में नहीं होता, लेकिन ये मैं कर रहा हूँ। और ये आप देख रहे हो वीडियो, ये हमने रूम बनाए हैं आपके लिए, रहने की व्यवस्था है। और ये हमारा नया फार्म है जो वीडियो में आप देख रहे हो, आपका हम साथ देंगे। और कल से लड़कियों का बैच शुरू है, 5 अगस्त तक वो चलेगा। 5 अगस्त को ऐसी एक वीडियो लेकर आपके पास फिर आऊँगा मैं। और ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, जो भी मेरा भाई मुझको फ़ोन करना चाहता है तो रिक्वेस्ट है प्लीज़, कई बार मैं बिज़ी होता हूँ, फ़ोन नहीं उठा पाता, इसलिए इस व्हाट्सअप नंबर के ऊपर प्लीज़ चैटिंग मत करना, क्योंकि कई बार मैं सर्जरी करूँगा, बच्चों को फीड वगैरह, बच्चों को थ्योरी क्लास भी होती है, प्रैक्टिकल भी होती है, तो साथ वाला कोई लड़का वॉइस मैसेज ही मुझको भेजना और उसमें बताना है मेरा नाम ये है, मेरा शहर ये है, और मैं हरियाणा से, उत्तराखंड, ये पंजाब से कहाँ से हूँ। अगर आपने ट्रेनिंग लेनी है, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसके ऊपर आपने मैसेज करना है और वॉइस मैसेज ही आपका आना चाहिए, वरना मैं जवाब नहीं दूंगा। ये मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है। ठीक है दोस्तों, ऐसी वीडियो के साथ आपसे फिर मिलेंगे बहुत ही जल्द। और जो मेरे दोस्त मेरी वीडियो को प्यार कर रहे हैं, और इसको सब्सक्राइब करो, इसको लाइक भी करो, प्लीज़ शेयर भी करो, ताकि जो आप जैसे बेरोज़गार किसानों के पास, भाइयों के पास ये वीडियो पहुँचे, बहनों के पास पहुँचे, ताकि जो वो अपने लाइफ को, अपने जीवन को सेट कर पाएँ और अच्छा जीवन व्यतीत करें। नमस्कार दोस्तों।